अस्सलामुअलैकुम गाइस, मैं हूं मोहम्मद तला और ये है मेरा यूट्यूब चैनल। और आज मैं आप लोगों को एक सरप्राइज़ देने वाला हूं और एक जगह मैं जा रहा हूं, वहां जाऊंगा और फिर आपको सरप्राइज़ पता चलेगा। सरप्राइज़ यहाँ से स्टार्ट होता है कि मैं जमील मेमन सोसाइटी में आया और यहाँ पे शेज़ कैटल फार्म में एंटर हुआ तो बिल्कुल सामने ही ये दो बछड़े खड़े हुए थे वाइट कलर में, और ये इतने खूबसूरत बछड़े हैं। भाई जब मैंने ये बछड़ा देख लिया ना, उसके बाद तो फिर एक इतना निहायत खूबसूरत बछड़ा इन्होंने मुझे दिखाया कि आप लोग की सोच होगी। उसके बाद ना मैंने सोचा कि ज़्यादातर लोगों को ना मिक्स कलर में पसंद होते हैं गायें, तो उसके बाद फिर मैंने वाइट और ब्राउन कलर में गाय मंगवाई जो बहुत ही अच्छी थी, और इसकी डिमांड ये 5 लाख रुपए कर रहे थे। और ये जो पूरी ब्राउन गाय थी ना, ये मुझे बहुत पसंद आई, तो फिर मैंने इसका स्लो मोशन बनाया। भाई मेरी फैमिली को एक गाय पसंद आई, फिर हमने जब उसे खुलवाने का बोला तो फिर उन कैटल वालों ने उसकी सफाई वफाई करी और फिर उसको बाहर निकाला। फिर जब उन्होंने साफ़ करके उसे निकाला तो फिर मैंने उसे देखा कि वो बहुत खूबसूरत थी। फिर मेरे अब्बू को एक गाय दिखी, उन्होंने वो खुलवाई तो वो बहुत ही ज़बरदस्त थी और आप लोग को भी बहुत पसंद आएगी।
उसके बाद भाइयों मैं वीडियो बनाते बनाते थक गया और फिर मैंने अपनी टिकटॉक बनाई। जाकिर आजम का ज़ेबा चमन है, कायदे आजम का पाक वतन है। मेला सिपी का है शान हमारी, मेला सिपी का है शान हमारी। आइए अब मैं आप लोग को शेष कैडेट फॉर्म का एक छोटा सा विजिट कराता हूँ। अब आप लोग मुझे बताएंगे कि आप लोग को शेष कैडेट फॉर्म कैसा लगा। नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइएगा। निकला तो मैं बहुत थका हुआ था वीडियो बना के और मुझे बहुत भूख भी लग रही थी। तो फिर मैं एक ऐसी जगह गया जहाँ पे हम सब की फेवरेट चीज़ मिलती है। ये मेरे YouTube चैनल का फर्स्ट व्लॉग था। अगर आप लोगों को पसंद आया तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करेगा।